टून्स। क्या तुम्हें पता है कि हमें अचानक से हिचकी क्यों आती है? कभी कभी हम बहुत तेज खाते हैं या जल्दी जल्दी पानी पी लेते हैं। इससे हमारा डायफ्राम अचानक से हिल जाता है और कंफ्यूज हो जाता है। डायफ्राम के अचानक हिलने से हवा तेजी से अंदर जाती है और हिक की आवाज आती है। धीरे धीरे सांस लेने से हिचकी रुक जाती है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं। ऐसे ही नॉलेज के लिए टून स्कूल को फॉलो करो।